तो हेलो एवरीवन, मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ टॉप 5 कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट वेबसाइट्स जो कि तुम्हारा समय बचाने वाली हैं, तुम्हारे बहुत ज़्यादा काम आने वाली हैं और तुम जाकर भी अपने साउंड इफेक्ट्स यूज़ करके काफ़ी ज़्यादा तुम पैसा भी कमा सकते हो अपने वीडियो बना करके। सबसे नंबर 1 पे पिक्सा पे, दूसरे नंबर अपबीट, तीसरे नंबर पे पिक्सा बे, चौथे नंबर पे चैपस्पेल्ड, प्रीमियम बीट, ट्यून पॉकेट, साउंड क्रिएट। इन सारी वेबसाइट से तुम जाकर के अपने साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो, अपने वीडियोस में लगा सकते हो, भी कॉपीराइट फ्री रहते हैं और तुम इनका यूज़ अपने वीडियोस में भी ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हो, किसी अन्य क्लिप में भी कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक कि चैनल को लाइक कर देना और प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना है।